आज तेरा बर्थडे है? नहीं। आज दिवाली है? नहीं। घर पे गेस्ट आ रहे क्या? नहीं, क्यों? तो ये नवी शर्ट घर पे क्यों पहन के बैठा है? जा जाके चेंज कर, ये दिवाली में पहनना। क्या कर रहा है? ये ट्यूब फेंकते जा रहा हूँ, पेस्ट खत्म हो गया इसमें। अरे मत फेंक, कितना सारा है उसमें। रुक, मेरे को दे। ये ले, आराम से 1-2 हफ्ते और चलेगा। डॉक्टर दे दूं आपको? नहीं, अभी इतना सामान ले लिया, बस हो गया। बहुत अच्छा है, बढ़िया है। नहीं, पिछले हफ्ते ही 3-4 पैकेट ले गए थे, अभी तक पड़ा है घर में। फ्री है। फ्री है? तो पहले बोलना चाहिए था ना। डाल दो, डाल दो। एक और पैकेट नहीं मिल सकता क्या? भैया 2 मैंगो मिल्क शेक लाना। नहीं, 2 नहीं, एक ही लाना 1/2 करके। उसमें ज्यादा मिलता है 1/2 में। क्या कर रहे हो? रिमोट ही नहीं चल रहा है। तो बैटरी खत्म हो गया रहेगा, चेंज कर दो। नहीं नहीं, रुक रुक। ये देख, चल गया। ये टी शर्ट बहुत पुराना हो गया है, फेड हो रहा है, क्या करूँ इसका? रात को सोने के टाइम नाइट सूट के जैसे पहन ले। ये टी शर्ट बहुत खराब हो गई है अभी। आई कांट वेयर दिस एनीमोर। एक काम कर, होली के लिए रख दे, तब काम आएगी। अभी तो होली भी हो गया, कितनी काली हो गई ये टी शर्ट, क्या करूँ इसका? अच्छा, दे दे हम लोग को, हम लोग पोचे में यूज कर देंगे। अरे ये कैरी बैग ऐसे क्यों रखा है? मेरे को दे दे। फिटिंग अच्छा है ना? हाँ, पर एक साइज बड़ा ले लेना, अगले 3-4 साल काम आएगा। ओए, संभाल के खोल, गिफ्ट पेपर फिर काम में आएगा। ये नया शावर जेल क्यों ले रहा है? क्योंकि पहले का खत्म हो गया है। ऐसे कैसे खत्म हो गया? दिखा मेरे को। ये ले, आराम से 3-4 दिन चलेगा। वो नया वाला वापस रख दे ड्रॉर में।